ठंडी सुबह थी। सड़क किनारे एक छोटा काला सफेद पपी भूखा बैठा कांप रहा था। लोग आते जाते रहे, लेकिन किसी ने पपी को नहीं देखा। तभी एक गरीब बूढ़े आदमी ने पपी को देखा। उसने अपनी सूखी रोटी का टुकड़ा पपी की ओर बढ़ा दिया। पपी ने रोटी खाई और बूढ़े आदमी के पास बैठकर अपना सिर उसकी गोद में रख दिया। अचानक बूढ़ा आदमी बेहोश हो गया। पपी घबरा गया और जोर जोर से भौंकने लगा। लोग रुके, एम्बुलेंस बुली। कुछ देर बाद बूढ़ा आदमी ठीक होकर बाहर आया। पपी खुशी से उसकी ओर दौड़ा।